Hey guys, welcome to Pharma Geek. In this channel, I will describe everything about pharmacy and stuffs related to it. तो आज हम बात करेंगे काफ के बारे में। अब काफ तो ना ही एक डिजीज़ है, ना ही एक डिसऑर्डर है, ना ही कोई बॉडीली मैलफंक्शन है। काफ हमारे थ्रोट के अंदर अगर कोई इरिटेशन होता है तो फिर वो हमारे बॉडी का जो रिस्पॉन्स होता है उसी को काफ कहा जाता है। काफ एक बहुत ही नॉर्मल और कॉमन अकरेंस है हमारी डेली लाइफ में, लेकिन हाल ही में इसका सीरियसनेस कुछ ज़्यादा ही बढ़ चुका है। तो इसी के बारे में आज हम बात करेंगे। इस बार ये वीडियो मैं खुद एक्सप्लेन नहीं करने वाला, एक बहुत ही अच्छे टीचर इसको एक्सप्लेन करने वाले हैं, मेरे बहुत ही खास दोस्त है वो। तो चलिए उनसे ही सीखेंगे आज काफ के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। Hello दोस्तों, today we are gonna learn what is cough, what is its purpose and what is the stimulations behind it and what are the different type of cough and finally the drugs used for cough. So cough हमारे बॉडी में एक बहुत ही important reflex system होता है दोस्तों for protection of the lungs फ्रॉम डिफरेंट टाइप ऑफ काफ स्टिमुलेटर। एक्चुअली होता क्या है दोस्तों, ये काफ स्टिमुलेटर कुछ भी हो सकता है, लाइक डस्ट पार्टिकल हो सकता है, स्मोक पार्टिकल हो सकता है, और एनी मेडिकेशंस हो सकता है, और एनी पोलन पार्टिकल्स भी हो सकता है। अगर ये सब काफ स्टिमुलेटर किसी तरह से हमारे बॉडी में यानी हमारे लंग्स में एंटर कर जाए थ्रू द एयर पैसेज, तो एयर पैसेज के अराउंड हमारे लंग्स में क्या होता है, एक बहुत ही थीन प्रोटेक्टिव लेयर होता है जिसको हम कहते हैं म्यूकस। और इन म्यूकस में ये सारे काफ स्टिमुलेटर अटक जाते हैं। इनका अटक जाने के बाद म्यूकस लेयर इनको रिकॉग्नाइज करता है एज ए काफ स्टिमुलेटर और बाद में हमारे ब्रेन को एक मैसेज भेजता है, और इसी के फीडबैक में हमारा ब्रेन भी हमारे रेस्पिरेटरी मसल्स को एक फीडबैक मैसेज भेजता है, जिसकी वजह से हमारा लंग्स जो होता है एक्सपैंड कर जाता है और हम एक डीप ब्रेथ लेते हैं। उसके बाद ये सब सारे काफ स्टिमुलेटर जो अटके हुए हैं हमारे म्यूकस लेयर में, वो फोर्सफुल्ली थ्रू बाय एयर बाहर निकल जाता है। और एक बार रिवाइज कर लेते हैं। सो व्हाट इज काफ? काफ इज ए प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स। What is its purpose? Expulsion of respiratory secretion. What is the stimulation? There may be two types of stimulation. One is mechanical stimulation, another is chemical stimulation. So what are the different type of cough? So there are mainly two type of coughs, like useless cough and useful cough. Useless cough, also called non-productive cough, and they need to be suppressed, where the useful cough are called productive cough and they really do not need to suppressed. So now, what are the drugs we use for the cough? So there are four category of drugs, like demulcents, expectorant, antitussive, and adjuvant for antitussives. So now we are going to discuss every category in brief. So दोस्तों, पहले हम बात करेंगे मैकेनिज्म ऑफ एक्शन ऑफ demulcents के बारे में। तो हमने आपको बोला था कि लंग्स के एयरवेज के अराउंड एक थीन प्रोटेक्टिव लेयर रहते हैं जिसको हम कहते हैं म्यूकोसा। तो वही फेरिंजियल म्यूकोसा के ठीक नीचे ही होता है बेसमेंट मेम्ब्रेन, और उसके ठीक नीचे होता है सब म्यूकोसा लेयर। तो अगर कोई मैकेनिकल या केमिकल स्टिमुलेशन की वजह से ये एरिया ट्रिगर हो जाता है, तब वहां से क्या होता है, एक एफरेंट नर्व इंपल्स जो ब्रेन में डायरेक्ट ब्रेन में जाता है और ब्रेन से एक फीडबैक मैसेज ले आता है लंग्स के और मसल्स में, जिसकी वजह से हमने बोला था आपको काफ होता है। अगर हम यहाँ पे डीमल्जेंस अप्लाई करते हैं तो वो क्या करेगा, इन एफरेंट नर्व फाइबर्स को ब्लॉक कर देगा, जिसकी वजह से यहाँ पे तो इरिटेशन होगा, इन्फ्लेमेशन होगा, लेकिन वो बात ब्रेन तक नहीं पहुंचेगा, जिसकी वजह से ब्रेन भी इसके अगेंस्ट कोई एक्शन नहीं लेगा और हमारे बॉडी में कोई प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स नहीं रहेगा। So there are some examples of demulcents like lozenges, cup drops, glycerin, liqueurs, etc. तो दोस्तों, अब हमारा दूसरा कैटेगरी जो है एक्सपेक्टोरेंट, जिसको हम म्यूकोकाइनेटिक्स भी बोलते हैं। तो इसका टू मेजर कैटेगरी है, एक है ब्रोंकियल सिक्रेशन इनहेंजर और दूसरा है म्यूकोलाइटिक्स। तो ब्रोंकियल सिक्रेशन इनहेंजर, इसके नाम से ही आपको पता चल रहा है ये क्या करेगा, ब्रोंकस का जो ग्लैंड है उनका सिक्रेशन है वो इनहेंज करेगा। सो लाइक ब्रोंकस में तो एक ग्लैंड नहीं होता, लाइक एक म्यूकस ग्लैंड होता है और भी बाकी सारे ग्लैंड होता है। म्यूकस ग्लैंड से क्या निकलता है दोस्तों, म्यूकस निकलता है, लेकिन बाकी सारे ग्लैंड से और भी सिक्रेशन निकलता है। तो ब्रोंकियल सिक्रेशन इनहेंजर मेनली उन बाकी ग्लैंड्स को टारगेट करेगा, जिसका फायदा क्या होगा दोस्तों, लाइक हमारा नॉर्मल म्यूकस जो होता है वो बहुत ही ज्यादा कॉन्सेंट्रेटेड होता है, उसका फ्लो प्रॉपर्टी बिल्कुल खराब होता है, बॉडी से निकलने में उसको बहुत ही ज्यादा दिक्कत होती है। सो लाइक अगर ये
बाकी ग्लैंड्स का सिक्रेशन इंक्रीज कर देगा, तो बाकी ग्लैंड से क्या होगा, सिक्रेशंस आएंगे और म्यूकस से मिक्स हो जाएंगे, जिसकी वजह से क्या होगा, जो हमारा नॉर्मल म्यूकस है उसका थिकनेस एंड विस्कोसिटी बहुत ही रिड्यूस हो जाएगा और फ्लो प्रॉपर्टी अच्छा हो जाएगा, जिसकी वजह से दोस्तों बॉडी से निकलने में भी आसानी हो जाता है। सो देयर आर सम एग्जांपल ऑफ ब्रोंकियल सिक्रेशन इनहेंसर लाइक सोडियम पोटेशियम साइट्रेट, पोटेशियम आयोडाइड, बाल्सम ऑफ टोलू, वासो का जो हमारे घर में ही मिलता है, एमोनियम क्लोराइड। तो अब हम बात करेंगे दोस्तों म्यूकोलाइटिक्स के बारे में। म्यूकोलाइटिक्स मतलब क्या है दोस्तों, ये इनका मैकेनिज्म एक्शन बहुत ही सिंपल है और ये दोस्तों ये डायरेक्ट हमारे म्यूकस में काम करता है और म्यूकस का केमिकल ब्रेकडाउन करता है। सो देयर आर सम एग्जांपल ऑफ म्यूकोलाइटिक्स लाइक एम्ब्रोक्सोल, ब्रोमोहेक्सिन, एसिटाइलसिस्टेन, कार्बोसिस्टेन एक्सेट्रा। So now it is our third category which is antitassids. So दोस्तों एंटीटासिड हमारे डायरेक्ट सेंट्रल नर्वस सिस्टम में काफ सेंटर के अंदर काम करता है, जो थ्रेशोल्ड पोटेंशियल को इंक्रीज कर देता है, जिसकी वजह से होता क्या है दोस्तों, नॉर्मल कोई भी केमिकल या मैकेनिकल ट्रिगर हमारे नर्व सेल्स का रेस्टिंग मेमोरियल पोटेंशियल से थ्रेशोल्ड पोटेंशियल में लाने में अगर कामयाब हो जाते हैं, अगर सक्सेसफुल हो जाते हैं, फिर सेल काइंड ऑफ ऑटोमेटिक हो जाता है, लाइक वोल्टेज चैनल को ओपन कर देता है, जिसकी वजह से बाकी जो काम है वो सेल खुद ही कर लेता है। सो दोस्तों क्या होगा, अगर कोई भी ड्रग हमारे इस नॉर्मल रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल को इंक्रीज करके ऊपर भेज देगा, तो किसी भी नॉर्मल केमिकल या मैकेनिकल ट्रिगर के लिए बहुत ही मुश्किल हो जाएगा कि वो किसी सेल का रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल को थ्रेशोल्ड पोटेंशियल में भेज सके। अगर भेज ही नहीं सकेगा तो उसके बाद से सेल ऑटोमेटिक भी नहीं हो पाएगा और उसकी वजह से सेल एक्टिव भी नहीं होगा। इस काइंड ऑफ डीएक्टिवेशन ऑफ नर्व इंपल्स। सो एंटीटासिड क्या करता है दोस्तों, नॉर्मली हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम में मौजूदा काफ सेंटर को डिप्रेस कर देता है। सो दोस्तों इट शुड बी यूज्ड ओनली फॉर द अनप्रोडक्टिव काफ सप्रेशन। आई रियली होप यू लाइक दिस वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको ये कैसा लगा। बाय बाय।